क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि हम दूसरे को जमाई लेते हुए देखते हैं तो हमें भी जमाई आती है, लेकिन आखिर में ऐसा क्यों होता है? तो वैज्ञानिक इसे कॉन्टेजियस यानिंग कहते हैं। इसका मतलब ये है कि हम दूसरे को जब जमाई लेते हुए देखते हैं तो अनजाने में हमारा दिमाग उसका नकल करने लगता है, और ये हमारी इम्पैथी यानी कि दूसरे की भावना को समझने का क्षमता से भी जुड़ा होता है। और मजेदार बात तो ये है कि सिर्फ हम नहीं, कुत्ते भी अपने मालिक को जब जमाई लेते हुए देखे तो वो भी उनकी नकल करने लगता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।